آداب ناظرین، قومی و بین الاقوامی خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ خبرنامے کے ساتھ میں عامر اقبال۔ سب سے پہلے پیش سرخیاں۔ مہاراشٹرا کے واڑا میں راہل گاندھی و دیگر لیڈران کا پیدل دورہ، راہل گاندھی کی ایک جھلک پانے کے لیے لوگ بیتاب۔ 150ویں گاندھی جینتی کے موقع پر مہاراشٹرا کے واڑا میں واقع باپو کوٹھی میں کانگریس کے کئی سینئر لیڈران۔ عالمی برادری کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے، مگر انسانیت پر سر جوڑ کر بیٹھنا یہ ایک نئی پہل ہے، وزیراعظم نریندر مودی کا بیان۔ اور کسان کرانتی پد یاترا کو دہلی جانے سے روکا گیا، کسانوں پر پانی کی بوچھاڑ اور آنسو گیس داغے گئے۔ اب خبریں تفصیل سے۔ آج 2 اکتوبر ہے، یعنی گاندھی جینتی۔ پورے ملک میں 150ویں گاندھی جینتی کا جشن پورے جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے، اور اسی گاندھی جینتی کے موقع پر آج کانگریس صدر راہل گاندھی مہاراشٹرا کے واڑا علاقے میں پہنچے۔ واڑا علاقے میں پہنچ کر اپنی گاڑی سے راہل گاندھی اپنی پارٹی کے دیگر لیڈران کے ہمراہ پیدل چلنے لگے۔ راہل گاندھی کی ایک جھلک پانے اور راہل گاندھی سے مسافہ کرنے کے لیے لوگ بیتاب نظر آئے۔ عدم تشدد کا درس دینے والے اور بے شمار خوبیوں کے مالک گاندھی جی آج ہمارے درمیان تو نہیں ہیں، مگر گاندھی جی کے بتائے ہوئے راستے آج بھی کھلے ہیں۔ گاندھی جی کی بات تو ہمارے ملک میں بہت ہوتی ہے اور ہمارے لیڈران خوب کرتے ہیں، مگر گاندھی جی کی فکر ہمارے ملک کے لیڈران میں بہت ہی کم دکھائی دیتی ہے۔ ملک بھر میں آج 150ویں گاندھی جینتی کا جشن پورے جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ آج مہاراشٹرا کے واڑا علاقے میں باپو کوٹھی میں کانگریس کے کئی سینئر لیڈران ایک ساتھ نظر آئے۔ کانگریس صدر راہل گاندھی، سونیا گاندھی، غلام نبی آزاد، سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ، اشوک گہلوت، کئی لیڈران آج باپو کوٹھی میں نظر آئے۔ عدم تشدد کا پاٹھ پڑھا کر اور ملک کو آزادی دلانے میں اہم رول ادا کرنے والے موہن داس کرم چندر گاندھی کی آج 150ویں یوم پیدائش کے موقع پر ملک جشن منا رہا ہے، اور ملک بھر میں طرح طرح کے پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ ملک کی دارالحکومت دہلی میں مہاتما گاندھی انٹرنیشنل سینیشن کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ اس تقریب میں کئی ممالک کے لیڈران شرکت کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آگے کہا کہ آج جب عالمی برادری کے سامنے مختلف طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے، ایسے وقت میں اور ایسے ماحول میں انسانیت سے جڑے ایک اہم موضوع پر اکٹھا ہو کر غور و فکر کرنا یہ واقعی انوکھی چیز ہے اور انوکھی مہم ہے۔ مہاتما گاندھی انٹرنیشنل سینیٹیشن کنونشن میں بھاگ لینے اور اپنے دیشوں کے انوبھووں کو ساجا کرنے کے لیے اور ایک پرکار سے اس سمیٹ کو اپنے انوبھو سے، اپنے وچاروں سے، اپنے ویژن سے سمردھ بنانے کے لیے میں آپ کا بہت بہت آبھاری ہوں۔
आज जब विश्व अनेक चुनौतियों से गुजर रहा है, तब मानवता से जुड़े एक अहम विषय पर इतने देशों का जुटना, उस पर मनन चिंतन करना अपने आप में एक अभूतपूर्व घटना है। किसान क्रांति पदयात्रा को आज दिल्ली जाने से रोक दिया गया। किसान जब दिल्ली के हदूद में अपने मुतालबात के साथ दाखिल होना चाह रहे थे कि अचानक उन्हें रोक दिया गया और देखते ही देखते पुलिस जवान और किसान आमने सामने आ गए। पुलिस ने किसानों को आगे बढ़ने से रोक दिया और हालात जब बिगड़ने लगे तो पुलिस ने हालात पर काबू पाने के लिए किसानों पर पानी की बौछार कर दी और आंसू गैस की गोली भी दागे। इस दरमियान कई किसान जख्मी भी हुए हैं। किसान क्रांति पदयात्रा को मुकम्मल हिमायत का ऐलान करते हुए उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने मरकज की मोदी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। अखिलेश यादव ने कहा कि नोटबंदी और जीएसटी से जहां एक तरफ कारोबारी तबका को परेशानी हुई है, तो वहीं दूसरी जानिब जीएसटी और नोटबंदी के कहर से किसान भी न बच सके। उन्होंने कहा कि किसानों की कर्ज माफी का ऐलान तो किया गया था, मगर अभी तक मुल्क में कई किसान ऐसे हैं जो कर्ज के दलदल में फंसे हुए हैं। उन्होंने आगे कहा, किसान अपने देरीना मसाइल और बेशुमार मुतालबात को लेकर आज यात्रा निकाली थी। दिल्ली की कैबिनेट ने फैसला लिया, बीजेपी की सरकार ने फैसला लिया कि यहाँ के किसानों के भुगतान के लिए जो बकाया पैसा है उसके लिए एक पैकेज की तैयारी होगी और पैकेज का अनाउंसमेंट भी हुआ, लेकिन अभी भी किसानों का बकाया है। जो लोग ये कहते थे डीजल पेट्रोल सस्ता होगा, लगातार हर दिन डीजल पेट्रोल महंगा किया जा रहा है। नोटबंदी ने, जीएसटी ने जहां व्यापारियों को परेशान किया, उनका व्यापार खत्म किया, वहीं सीधा सीधा असर किसानों पर पड़ा है। और कर्ज माफी को लेकर के ये बात कही गई थी कि सभी किसानों का कर्ज माफ हो जाएगा, लेकिन सच्चाई ये है कि अभी भी बहुत सारे किसान ऐसे हैं जिनका कर्ज माफ नहीं हुआ है। और गन्ने की नई फसल तैयार हो रही है, चीनी मिलें चलनी हैं, लेकिन अभी पुराना ही भुगतान नहीं हुआ, इसलिए स्वाभाविक है कि किसान सड़कों पर आया है, दिल्ली से मांग कर रहा है कि उनकी जो मांगें हैं वो पूरी हों। डीजल कौन सस्ता करेगा? डीजल तो दिल्ली की सरकार सस्ता करेगी। चीनी पाकिस्तान से मंगाई जा रही है, लेकिन आपकी चीनी को बाजार नहीं मिल रहा है। किसान गन्ने का अभी भी परेशान है। और जहां प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि एमएसपी हम देखे रहेंगे, लेकिन अभी भी इतने दिनों बाद भी एमएसपी की कोई तैयारी नहीं की गई है। अभी धान आने वाला है, तमाम फसलें तैयार हैं, किसी की भी एमएसपी सरकार नहीं दे पा रही है। और पिछले 4.5 साल में अगर आप आकलन करेंगे, गिनती करेंगे, तो 50,000 से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की है, जिसमें ज़्यादातर किसान बीजेपी की जहाँ जहाँ सरकारें वहाँ के किसानों ने आत्महत्या की है। उत्तर प्रदेश में भी बड़े पैमाने पर किसानों ने आत्महत्या की है। यही सब सवाल लेकर के किसान निकले हैं। हमारी पार्टी का भी पूरा समर्थन उन किसानों को है। खबरें और भी हैं, फिलहाल लेते हैं मुख्तसर सा वक्फा। हाईटेक फर्निशिंग वर्ल्ड वर्टिकल ब्लाइंड्स, वेनेशियन ब्लाइंड्स, रोलर ब्लाइंड्स, इंटीरियर ब्लाइंड्स, ऑफिस ब्लाइंड्स,
all kinds of blinds available here, service at your doorstep. Our address, Mehdipatnam Road, Talagadda, Hyderabad. Please contact on this number, 9700214737. वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। यूपी की दारुल हुकूमत लखनऊ में विवेक तिवारी के कत्ल मामले पर आज यूपी के वजीर चेतन चौहान ने कहा कि बिलाशुबह ये वाकया काबिल मजम्मत है। उन्होंने कहा कि एसआईटी की तश्कील हो चुकी है और जो भी इस मामले में मुलव्वस होगा ऐसे खातियों को हरगिज नहीं बख्शा जाएगा। उन्होंने कहा कि मुतासर खानदान को जो सहूलियात मिलनी चाहिए रियासती हुकूमत देने की कोशिश कर रही है। उन्होंने आगे कहा कि यूपी में कारोबारी तबके आ रहे हैं और ऐसे माहौल में रियासती हुकूमत हरगिज ये नहीं चाहेगी कि कोई ऐसा माहौल यूपी में पैदा हो जिससे कारोबारी तबके आने बंद हो जाए। खौफ तो देखिए मैं कहूँगा कि हाँ ठीक है, ये संदेश अच्छा नहीं गया है। पुलिस के द्वारा जो कार्रवाई हुई है और सीधा गोली मार देना, मैं समझता ये भी ठीक नहीं है और इस बात को नोट किया है माननीय मुख्यमंत्री जी ने और आज परिवार भी मिला है और जो सुविधा सरकार दे सकती हो गया। हादसा जो है दुर्भाग्यपूर्ण है और इसकी जांच हो रही है, तो मैं जांच में के लिए मैं कुछ ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूँ। एसआईटी की जांच हो रही है और शुरू कर दी है, लेकिन इसमें जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, सख्त से सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और यदि वो जो कांस्टेबल है जो दोषी है जिसने गोली चलाई है, मैं समझता हूँ वो दोषी अगर पाया जाता है तो उसके खिलाफ उसको टर्मिनेट करना चाहिए और एक एक प्रकार से एक एक दोनों को जी नहीं वो बर्खास्त कर दिए, लेकिन जांच भी चल रही है तो जांच के अंदर भी जो है कई बार जो है उल्टा कुछ भी निकल जाता है, कई बार जांच में निकल जाता है, लेकिन अब बर्खास्त कर दिया तो फिर बर्खास्त कर दिया है। और मामला जो है बहुत संवेदनशील हो गया है और इसके जो रिपरकशंस जो हैं इसका जो वो हो रहा है वो राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय हो गया है, क्योंकि जो सज्जन जो नौकरी करते थे वो एप्पल में नौकरी करते थे और एप्पल जो है मल्टीनेशनल कंपनी है। हाँ, मल्टीनेशनल कंपनी है तो इसमें जो है, और उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो उद्योगपतियों को बुलाना चाहती है, उद्योगों को बुलाना चाहती है, तो किसी प्रकार से उत्तर प्रदेश सरकार ये नहीं चाहेगी कि कहीं पर भी जो है वो शिथिलता दिखाई दे उत्तर प्रदेश सरकार की, और कहीं पर भी ये संदेश नहीं जाना चाहिए कि नहीं जाए कि लोग डर रहे हैं। और फिर पहले तो लोग जो थे अपराधियों से डरते थे, अब पुलिस से भी डर जाएं, इस प्रकार का संदेश भी है बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। दिल्ली की आम आदमी पार्टी की हुकूमत और बीजेपी के एमसीडी मुलाजमीन की सैलरी जैसे मसाइल को लेकर दिल्ली प्रदेश यूथ कांग्रेस ने जमकर हंगामा किया। कांग्रेसी कारकुनान का कहना था कि आम आदमी पार्टी और बीजेपी के दरमियान जो रस्सा कशी चल रही है इसकी वजह से आम आदमी को परेशानी हो रही है। कांग्रेसी कारकुनों ने दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल से इस्तीफे का मुतालबा किया। हमारा जो दिल्ली प्रदेश युवा कांग्रेस का जो प्रोटेस्ट है वो मेनली अरविंद केजरीवाल के खिलाफ है और आज के हमारे मुख्य मुद्दे दिल्ली के अंदर हो रही सेलिंग और जो बीजेपी शासित जो एमसीडी उसमें कर्मचारियों की जो सैलरी का जो सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि कोई भी जब कर्मचारी पूरा महीना काम करता है तो उसका घर तभी चलता है जब उसके घर में महीने में सैलरी आती है। तो बीजेपी और आम आदमी पार्टी दोनों इस चीज़ में आपस में कुत्ते बिल्ली की लड़ाई कर रही, और उसमें बीच में जो आम आदमी जिसके नाम पे पार्टी का नाम रखा गया था वो आम आदमी कहीं ना कहीं आज पिस रहा है, अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। तो उस आम आदमी को लेके हम लोग जो एमसीडी के जो कर्मचारी हैं, सफाई कर्मचारी हैं, पूरे देश में कई सालों से जो केजरीवाल की सरकार ने कई कई सौ करोड़ रुपये का जो बजट इन्होंने अपना एडवर्टाइजमेंट पे जो खर्च किया है उसको, ना कि एमसीडी कर्मचारियों को अगर ये लोग देते, उसकी सफाई कर्मचारियों को अगर ये लोग उस बजट को रिलीज़ करते तो कहीं ना कहीं लोगों के लिए आम आदमी की सरकार कहलाने लायक थी। और आज दिल्ली प्रदेश युवा कांग्रेस के साथ ही आज केजरीवाल को चेताना चाहते हैं इस बात के लिए। रियासत बिहार में शराब फरोशी और शराब नोशी दोनों पर पाबंदी है, मगर ऐसे माहौल में बिहार के जिला कैमूर में पुलिस ने जबरदस्त कार्रवाई करते हुए आज 11,000 रुपये की मालियत की शराब को बरामद किया।
पुलिस के मुताबिक कैमूर के एक मकान के अंदर शराब की बोतलें छुपाकर रखी गई थी, मगर पुलिस ने छापामारी करते हुए 11,000 रुपए की शराब को जब्त किया। हाँ, वो देखने में आ रहा है, हम लोगों ने भौतिक निरीक्षण किया, वो बिल्कुल चूहे से काटा हुआ जो केन है वो दिख रहा है, शराब ने चूहे ने ही नष्ट किया है। आकलन किया जा रहा है, 5 से 7 कार्टून इस टाइप का वो बाहर है। किसान क्रांति पदयात्रा मामले में एक नया मोड़ आ गया है। शोबे ज़राअत के अहदेदार गुजिंदर सिंह शेवकात ने कहा कि किसानों के नुमाइंदों से वजीर दाखिला राजनाथ सिंह की बात हुई है और किसानों के जितने मुतालबात थे वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने उन मुतालबात को सुना है और उन मुतालबात में से जो अहम मुतालबे थे वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने उन मुतालबात को मंजूर भी कर लिया है। भारतीय किसान यूनियन जो किसान यात्रा लेकर के हरिद्वार से आ रही थी, किसानों के प्रतिनिधियों से माननीय राजनाथ सिंह जी की उपस्थिति में उनकी अध्यक्षता में बैठक करके बातचीत हुई है, जो विभिन्न मुद्दे और मांगों को लेकर के सारे लोग यहाँ इस यात्रा पर निकले थे, उनमें से एक एक मुद्दे पर बिंदुवार चर्चा हुई है और उनमें से अधिकांश मुद्दों पर सहमति बनी है, बातचीत हुई है और किस तरह से कुछ जो है इन समस्याओं का समाधान करेंगे, इन सारे विषयों पर बातचीत हुई है। अभी हम सब लोग जाकर के किसानों के प्रतिनिधियों के साथ वहां जाकर के और जो है किसान भाइयों से जो आए हुए हैं उन सब से वार्ता करके जो सरकार के स्तर पर निर्णय हुआ है उसके बारे में उन सबको जानकारी देंगे। गृह मंत्री जी नहीं जाएंगे, उनके जो है उत्तर प्रदेश सरकार के दोनों माननीय मंत्री आदरणीय लक्ष्मी नारायण जी, आदरणीय सुरेश जी राणा और उनके साथ में मैं और बाकी सारे किसानों के प्रतिनिधि और अधिकारीगण जाएंगे, वो वहां जाकर के बात करेंगे, मांगों की बात वहां जाकर के करेंगे। किसान क्रांति पदयात्रा के तर्जुमान युद्धवीर सिंह ने कहा कि किसानों के नुमाइंदों और हुकूमत के अरकान के दरमियान बातचीत तो ही, मगर ये बातचीत नाकिस और नामुकम्मल रही क्योंकि किसानों के 11 मुतालबात में से हुकूमत ने 7 मुतालबात पर तवज्जो दी है। बकिया मुतालबात पर हुकूमत का कहना था कि आइंदा इन मामले पर एक मीटिंग का इनेकाद किया जाएगा और उसके बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा। जो हमारे 11 बिंदु थे उन पे बात हुई अलग अलग, तो उनमें से 7 बिंदुओं पे सरकार ने सहमति व्यक्त की, लेकिन 4 बिंदु ऐसे थे जिन पे सरकार ने जो है वो भी कोई सहमति नहीं जताई। उनमें उन्होंने कहा कि भविष्य में हमको अपनी मीटिंग करके इस विषय में सोचना पड़ेगा, तब हम जवाब देंगे और तब हम बताएंगे, क्योंकि उसमें फाइनेंशियल मैटर है और उसमें एक बड़ी बैठक की आवश्यकता। तो वो जो आज ये किसान है, जो असंतोष है किसान में, किसान की जो मुख्य मांग थी C2+50, उस पर सरकार ने कोई आश्वासन दिया नहीं साफ, इसकी वजह से ये किसान असंतुष्ट है उस बात पे। दूसरा जो मुख्य मांग कर्जा माफ़ी की थी कि तमाम तरह के कर्जे माफ़ किए जाएं, एक दफ़े कर्जे को जीरो किया जाए, उसके बाद आगे जो है उनके फसलों के उचित पैसे देने की व्यवस्था की जाए, तो उस पर भी सरकार साइलेंट रही। उस पर सरकार ने ये कहा कि इस पर विस्तार से चर्चा होगी, फाइनेंशियल मैटर है और इतनी जल्दी इस पर निर्णय नहीं लिया जा सकता तुरंत इसमें। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। महाराष्ट्र के वाड़ा में राहुल गांधी व दीगर लीडरान का पैदल दौरा, राहुल गांधी की एक झलक पाने के लिए लोग बेताब। 150वीं गांधी जयंती के मौके पर महाराष्ट्र के वाड़ा में वाकई बापू कोठी में कांग्रेस के कई सीनियर लीडरान। आलमी बिरादरी को कई चैलेंजेस का सामना है, मगर इंसानियत पर सर जोड़ कर बैठना ये एक नई पहल है, वजीर आजम नरेंद्र मोदी का बयान।
और किसान क्रांति पदयात्रा को दिल्ली जाने से रोका गया। किसानों पर पानी की बौछार और आंसू गैस दागे गए। हाईटेक न्यूज में फिलहाल इतना ही। हमें दीजिए इजाजत। देखते रहिए हाईटेक टीवी। अल्लाह हाफिज़।